अस्सलामुअलैकुम केजी क्लास तासो खपल इंग्लिश बुक रावाले और पेज नंबर 19 पकी रावाड़वे संगची मंगदा वावल साउंड वायु ए ई पकियो वे उस नंबर जमंग साउंड वी आई एनिप एक नोक पनिप की तास सहकारी च आई पकी मींस की रागले दे टोल की मंगसरा आई रागले दे अनिप एक नोक अनिप एक नोक अजिब एक जिप अजिब एक जिप दी किम चिदी आई मंगसरा मिडल की रागले दे अबिन एक कूड़ादान अबिन एक कूड़ादान अपिन एक पिन अपिन एक पिन अशिप एक समंदरी जहाज अशिप एक समंदरी जहाज एन इंकपार्ट एक दवात एन इंकपार्ट एक दवात दी की मंगसर आई चिदी अगर स्टार्ट की रागले दिनो आई चुन के मंगसर वावल के मौजूद दी जका माता उस तवीली चिद वावल नमक की मंगसरा एन लगी दे टोलो सरा ए लगी दे दा और दी सरा एन लगी दे ले अनिब अजिब अबिन अपिन अशिप एन इंकपार्ट दाता सुटोल ओरल याद के और ब्यावे तास ऊपर नोटबुक के राइट के तास उस बोर्ड साइड तो हो रहे अवल बता सू लिखे अनिब टोल बमंगा स्मॉल लिखू एम स्मॉल दा एन एम आई ओ बीम टोल बमंगा स्मॉल लिखू अनिब एक नोक महामा खोरता मीनिंग राइट के अजिब एक जिप अजिब एक जिप अबिन एक कूड़ादान अबिन एक कूड़ादान दा बस्ता सुदा यो पेज वर्कशी उस बबल पेज बांधे बता सुधा राइट कवे अपिन एक पिन अपिन एक पिन अपिन एक पिन अशिप एक समंदरी जहाज अशिप एक समंदरी जहाज एन इंकपार्ट एक दवात एन इंकपार्ट एक दवात सही शो दा 3 वर्ड्स तासरा पयो पेज बांधे रालल और दा 3 तासरा बबल पेज बांधे रालल तासुबे नीट नोटबुक के राइट के और बस दवस्ता सुदी रिटन प्रैक्टिस थे और तासुबे ओरल खो याद के